बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बनाने लगी हूँ पिज़्ज़ा की डो, यानी कि पिज़्ज़ा गूंदने का आटा। तो ये बहुत ही आसान और इजी है। तो आप ये देखें, मैंने एक बड़ा बाउल मैदे का लिया है। एक छोटी चम्मच मैंने खमीर, एक चम्मच चीनी और आधी चम्मच नमक और एक अंडा मैंने लिया है छोटा। आटे के हिसाब से आपने लेना है। और एक चम्मच पिघला हुआ घी। अब हम इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। नीम गरम मैंने ये पानी लिया है 1 कप। तो आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाएं। तकरीबन हमें ये 7 से 8 मिनट हमें ये आटा गूंदना है, और इतना गूंदना है कि ये एक जान हो जाए। ये देखिए नाजरीन, हमारे 7 मिनट हो चुके हैं आटा गूंदते हुए। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे 2-2.5 घंटे के लिए रखेंगे किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे बिल्कुल भी हमारा हवा का गुजर ना हो। ये देखिए नाजरीन, हमारी डो बनकर तैयार हो चुकी है। हमारे 2.5 घंटे कंप्लीट हो चुके हैं। तो ये मैंने पिज़्ज़े की डो बनाई थी, ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से फूल चुकी है। तो आप भी ऐसी बना के रखिए और अपने पिज़्ज़े का लुत्फ़ उठाएं बना के। ठीक है, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली रेसिपी पे। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।